आप मुझे मिलो या ना मिलो, आपकी मर्जी, पर आपकी याद में मैं रो तो पाऊँ। कम से कम आपको याद करके मैं दो चार आंसू बहा तो लूँ। एकांत में बैठकर आपका सुमिरन करूँ, इतना तो कृपा कर दो। आप मिलो या ना मिलो, आपकी मर्जी। आप इतने महान हो, मैं इतनी अधम हूँ, नीच हूँ। शायद मैं आपके योग्य ना हूँ। आप ना मिलना चाहो तो मत मिलो, पर अपनी स्मृति तो दे दो, अपनी याद तो दे दो। कम से कम आपके मिलन की विरह में मैं तड़पूं तो, आपके लिए रोऊं तो, आपको पुकारूं तो, आपके सिवा किसी से प्यार ना करूं तो। ऐसी कृपा कर दो राधे, ऐसी कृपा कर दो।